नमस्कार, आप देख रहे हैं जगदूत हिंदी राष्ट्रीय समाचार पत्र का चैनल जगदूत न्यूज में आपका स्वागत है। रमेश कुमार सिंह की रिपोर्ट। बिहार में बाढ़ से तबाही तो है, लेकिन सरकार की सरकारी व्यवस्था अभी पुख्ता नहीं दिख रही है। जी हम बात कर रहे हैं राहत शिविर की। भागलपुर जिले की बात करते हैं। 16 प्रखंड की 2 लाख आबादी बाढ़ से त्रस्त है। बाढ़ ग्रस्त इलाके के सीओ और पीडीओ को डीएम ने राहत कैंप को दुरुस्त करने का निर्देश दिया है, लेकिन जमीनी हकीकत दावे के अनुरूप नहीं है। भागलपुर के हवाई अड्डा, टिल्लाहा कोठी और महाशय योड़ी में सरकारी स्तर से चलाए जा रहे राहत कैंप का जो सूरत-ए-हाल दिखा, उसमें ज्यादा परेशानी मवेशी को है। उनके लिए डॉक्टर है, लेकिन चारे की व्यवस्था नहीं है। राहत कैंप में बाढ़ पीड़ितों की संख्या के अनुरूप व्यवस्था नहीं है। भोजन जरूर दिया जा रहा है, लेकिन चिड़ियों की आवाज सीओ और पीडीओ की व्यवस्था पर सवाल उठा रहा है। नाथनगर के सीओ की शिकायत भी कई बाढ़ पीड़ितों ने किया। क्या क्या व्यवस्था है अभी तक, देखते हैं इस रिपोर्ट में। की होले बात नहीं था, कोई नहीं देना छे। मछली से का क्या दिक्कत हो रहा है आप लोगों को? क्या दिक्कत हो रहा है बताइए। कहाँ यहाँ खड़ा है? सर बरसा में भीज रहे हैं सौ व्यक्ति हम लोग हैं यहाँ पर। अब नाम बार नाम दे रहे हैं। अब कहाँ से हैं आप लोग? दिलदारपुर बिंटोली से। अच्छा। और वहाँ जो 600 व्यक्ति को नाम बार नाम चुड़ा भी दे रहे हैं। उसी आधार पर हम लोग चाहते हैं पन्नी देने के लिए, लेकिन सीओ साहब जो है देने से इनकार कर रहा है। 225 पन्नी लाया है। कौन सीओ, कौन प्रखंड का सीओ? नाथनगर प्रखंड का। क्या बोल रहे हैं वो बोलते हैं कि हम देंगे अपना मर्जी से। 1-2 घर छोड़ के 1 घर देता है, 4 घर छोड़ के ऐसे करके 1 पन्नी देता है। सर क्रमांक संख्या देखिए 551 है। इतना नंबर से परिवार के वोटर वितरण कर रहे हैं। खार पर चिल्हा पर ले बाबू आइए, दाल भात तरकारी खिला दे छै, भनु भगा दे छै, त हमरा कोन फायदा के देबा? पेटवे में न खाइ छियै हमरा के व्यवस्था का बढ़िया सब है का फायदा हमरा के कानून व्यवस्था खोज के देबो हमरा के। पति के द्वारा ये चूरा का वितरण हो रहा है। 600 घर हम लोग हैं, लेकिन 225 पन्नी
प्लास्टिक के सीओ साहब ला करके कई दिन से आप लोग हैं यहाँ? यहाँ करीब हम 14-15 दिन से हम रह रहे हैं। और ये चूड़ा उड़ा सब कब से मिल रहा है? आज से हमको ये BC सब विश्वविद्यालय का कुलपति महोदय ने हमको ये चूड़ा दिया है। और प्लास्टिक देने से मेरे नाथनगर प्रखंड के सीओ जो है इनकार करते हैं। एगो इस घर पर दे देते हैं, एगो उस घर पर देने के लिए जाते हैं। इसका विरोध करते हैं, कहता हटो यहाँ से, नहीं तो भगा देंगे, नहीं तुमको जेल भेज देंगे। इस तरह का नाम बताइए। जोगिंदर मंडल। क्या बोल रहे थे जोगी जी? खाना जो बनता है पब्लिक को खिलाने के लिए, तो आधा आदमी खाता है, आधा भूखे रह जाता है। क्यों? कि चावल कम बनाता है। ये क्या पोजीशन, क्या प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम सर ये सब इस गांव वाला का प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम यही है कि एक बैग लाइन लगाने के बाद भी तोड़ देता है लाइन, और एक बैग सब घुस जाता है। जब कहते हैं बार बार कि सबको खाना मिलेगा, लाइन लगवाते हैं, उसके बाद भी सब एक बार सब घुस जाता है, एकदम हड़बड़ा करके तोड़ देता है एकदम लाइन। भूखे पेट न है, भूखे पेट है तो भूख तो लगेगा। तो ठीक है सर, भूखे पेट है तो टाइम और भी ज्यादा लग रहा है इसे। जब लाइन बार बार कहता है लाइन में रहिए, एक जल्दी निकलिए, लेते जाइए, निकलते जाइए। अच्छा एक बात बताए, आप कितने बजे ड्यूटी पे हैं यहाँ? जी आप कितने बजे ड्यूटी पे हैं? ड्यूटी में हम सुबह से है सर। सवेरे से कुछ खाए हैं आप? तो आप कुछ खाए हैं? नहीं यहाँ कुछ नहीं सर। आपको भूख लगी है? जी आपका मन नहीं कर रहा है? नहीं खाने? कर रहा है, मन कर रहा है सर खाने का। तो कहाँ खाइए? कहाँ खाना मतलब देखते हैं सर, होगा तो जाएंगे, हम मिले बचेगा तो ठीक है, नहीं तो अपना दुकान में कुछ खा लेंगे, सत्तू ले लेंगे, सत्तू। कहाँ से आए आप? अजमेरीपुर से। नाम क्या है? पांडव मंडल। कितना मवेशी लेके आए हैं आप? बस हमारा 11 गो। चारा कितना दिन से आप माँ से ड्यूटी में? माँ से तो 8-9 दिन हो गया हमें। चारा कितना दिन मिला? कुछ नहीं मिला। तो क्या खिलाते हैं? खिलाते हैं वही किन करके। देखने के लिए कोई सीओ वगैरह आया? कोई नहीं आया है इधर देखने के हैं? लिए। कोई नहीं आया है, पूछने भी कोई नहीं आया? कोई भी नहीं आया पूछने के लिए। कुछ नहीं, लिख के गया है लेके, अभी तक नहीं चारा आया है माल का, नहीं और कुछ आया है। जिसका पन्नी भी मिला है, तो जो बाद में आया है उसको पन्नी नहीं मिला है एक भी, और कुछ नहीं चारा आया है, नहीं बकरी को, और कुछ नहीं माल को, नहीं भैंस को, कुछ नहीं चारा आया है। कितना बार पूछ के गया आपके पास? एक ही बार पूछ के गया है, फिर नहीं आया है घूम के इधर। कौन आया था पूछने? आया तो कौन आया था उसको नहीं पहचाना है, लेकिन लिख के गया है तो अभी तक चारा नहीं मिला है। कितने दिन पहले पूछ के गया? ये 2-3 दिन पहले पूछ के गया है। देखो डब्बू खबरों के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर आप चाहते हैं कि जगदूत न्यूज की सभी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे, लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटा को दबाना ना भूलें। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। विज्ञापन के लिए संपर्क करें